रहता है दिन रात? आफ्टरनून कभी आ जाती है, पहले ज़्यादा थी प्रॉब्लम। कोल्ड कब से है आपको? कोल्ड कब बचपन से ही रहता है मेरे को, मतलब साइनस का रहता है, ठंड लग जाती है जरा से, डब्बा और करके रखना पड़ता है, उसका बहुत प्रॉब्लम है। छींक आती है क्या? हाँ छींक। अभी पैर गरम ठंडे कैसे रहते हैं? हाँ पैर गरम या ठंडे कैसे? पैर ठंडे हो जाते थे पहले, आजकल कभी कभी गर्म भी रहते हैं। अभी मेनोपॉज हुआ है तो उसके कारण में भी गर्म रहता होते हैं, लेकिन पहले तो बहुत ठंडे होते थे, ठंडे पहनते थे। तो बाद में इसको भी रेगुलर दिखाइएगा, ठीक है? हो जाएगा। पैरों में या अभी लिथार्जीनेस है बॉडी में ना, पूरी ब्लॉक थी। बच्चे हैं 2-3। अभी तो नहीं है मुझे फिलहाल, तो मतलब नहीं है, लेकिन हो जाए प्रॉब्लम रहती है। नींद भी कब आती है? नींद तो आती खूब, सर्दी होती है तो खूब नींद आती, भर भर के नींद आती। कोई बात नहीं, ठीक हो जाएगा। वो चार्ट दिया है उसको आप 4 बार पढ़िएगा। कौन सा चार्ट? वहाँ पर है बंगाल गुना। हाँ ठीक है। मैं तो एडवोकेट तो होने ही बोलती हाँ नहीं तो वही चीजें हैं, आप गंभीर चर्चाओं में अगर डीपली जाएंगे तो आपको प्रॉब्लम होगी। और अगर आप जाए नहीं, आपको तो अच्छा लगता है, लेकिन आपका वो जो सिस्टम बॉडी यानी आपका जो व्यक्तित्व है वो वही है। अच्छा। जब आप उस समस्या से अटैच हो जाते हैं, ये आपकी कमी है। फाइल आपकी अगर हट भी गई है तब भी वो दिमाग में फिट है, तो वो नहीं होनी चाहिए। सचिव वैद्य गुरुबंद की प्रिय बोले भयास, यानी इनको बिल्कुल ऐसे होना चाहिए जैसे कमल का फूल और पानी, उसमें भी रहे और उससे अलग भी रहे। तो जब आप किसी भी चीज को बैठा लेंगे तो आपको प्रॉब्लम होगी। ठीक है। उत्साह, जोश, उमंग, यानी अभी जो आपकी डेट ऑफ बर्थ की एनर्जी नहीं है, कह रहा है कि आप कभी भी फ्री नहीं होते हैं, कभी फ्री नहीं होते मेंटली, कभी नहीं। आप 24 घंटे काम करते ही है, तो आपको थोड़ा लापरवाह बनना है, बस ये है। मतलब स्ट्रेस कहाँ से आता है? ब्लैक ब्लू, सोर्स जैसे ये ब्लू आपने डाल रखा है, ये आपको दिक्कत करेगा। ये जो गले में ईयरफोन है ना, हाँ ब्लैक ब्लू नहीं है लेना, रेड नहीं लेना। अब बीइंग अ एडवोकेट आप पहनते ही ब्लैक हो, है ना? व्हाइट के ऊपर ब्लैक पहनते हैं, बट वो चीज तो कर नहीं तो उसको आपका जल और अग्नि है, जल और अग्नि के यदि ठंडे और गर्म दोनों की हाइपरनेस अगर बढ़ेगी तो आपको प्रॉब्लम आएगी। और बेटर वे है कि छोटा बच्चा ना तब तक नहीं मानता जब तक जलता नहीं है, उसके बाद में क्या देखते हैं, क्राइम या उसका सिविल? किसका? आप एडवोकेट में सिविल का नहीं देखती हूँ ज्यादा। सिविल का हाँ। पृथ्वी से रिलेटेड तो आप देख सकते हैं, लेकिन जो भी केस आपको फाल्गुन माह की घटनाओं से और कार्तिक माह की घटनाओं से जुड़े हुए हैं, उनको आप न लें। इसको आप ना हिंदी कैलेंडर में चेक करिए डेट। कार्तिक माह के कोई भी घटना घटी फाल्गुन में और कार्तिक में, मतलब और के सॉल्व तो हो आसपास जाएगा, 200% सॉल्व होगा, नो डाउट। वो फिर आप पर अटैक करेगा, तो ये थोड़ा सा आप कम से कम है। वो बात एक अलग है, थोड़ा सा कमीशन हमें देते रहो। अब इसके साथ में समझौता नहीं, विकल्प जैसे कि मेरी जो एनर्जी है, मेरी एनर्जी का अगर कोई पेशेंट आता है तो मैं टच नहीं करता हूँ उसको। अच्छा। हाँ, लेकिन आप कब इसको समझोगे? जब आप इसको समझो, सीखो। अब आप उसमें हैं, अब आप देखिएगा कि जो विवाद होगा ना, विवाद में दोनों ही पक्ष, वादी और प्रतिवादी, दोनों की एनर्जी एक होगी, कंफर्म है। तलाक के जितने भी मुकदमे पति पत्नी की एनर्जी एक होगी, एक्सीडेंट में गाड़ी और मरने वाले की एनर्जी एक होगी, जमीन की एनर्जी, जमीन की रजिस्ट्री और जो वहां पर जो विवाद पैदा करेगा उन दोनों की डेट ऑफ बर्थ की एनर्जी एक होगी। कितने प्रतिशत? 95%। विवाद वही बनेगा, कोर्ट में जाने वाले सब एक ही एनर्जी के दो पक्षवादी और प्रतिवादी होते हैं। ये अगर आप चाहें तो स्टडी कर सकते हैं इस पर, नो डाउट। हाँ, और दूसरा आप ये सोचो, अगर वकील भी उसी एनर्जी का मिल गया तो पिसेगा दोनों के बीच में, ब्लास्ट होगा। और अगर आप दोनों की एनर्जी बैलेंस कर देंगे ना, तो शायद है कि आपको कोर्ट के निर्णय तक नहीं जाना पड़ेगा, वो मामला पहले ही खत्म हो जाएगा। और आज समाज को ऐसे ही वकील चाहिए तो बाहर ही निपटा दें। और ये ध्यान रखिएगा कि आपके पास इस महीने जो केसेस आएंगे उनमें से
वादी, प्रतिवादी और समस्या, तीनों में से 2 की एनर्जी यही होगी इसी महीने की। अच्छा कंफर्म। हाँ मैं अंदर